अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, क्या हाल है? ठीक ठाक है सारे। आज मैं आपके लाया हूँ फ्लू ईज़ के साशे भी आते हैं, फ्लू ईज़ की टैबलेट्स भी आती हैं। ये जो मैंने उठाई हुई है ये टैबलेट्स हैं, ठीक है। तो ये इस तरह की होती हैं, अंदर से फ्लू ईज़ के नाम से आती हैं, ठीक है। कोल्ड, फ्लू, फीवर सब के लिए होती है ये। 3 in 1 है। किसी भी मेरे प्यारे भाई को ज़ुकाम हो जाता है, ख़त्म नहीं हो रहा, ठीक है, सुबह दोपहर शाम ये एक टैबलेट खाएं। अगर कोई बच्चा है उसको आप साशे भी दे सकते हैं, ठीक है। इसके जो साशे हैं वो यूज़ करते हैं, नीम गर्म पानी करके उसमें डाल के पिए। अब जब पिएंगे ना तो ऐसा लगेगा ना जिसने कवा पी रहे हैं आप, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, नज़ले ज़ुकाम और बुखार के लिए भी है, ठीक है। आप तीनों के लिए यूज़ कर सकते हैं और ये आप यूज़ करें, इंशाल्लाह भाई को याद करेंगे। अल्लाह हाफिज़।